हाय फ्रेंड्स, और हमारे यूट्यूब चैनल पे फिर से आप लोगों का स्वागत है। कंप्यूटर क्लब पटना। आज हम लोग बिल्ड कर रहे हैं। ये आपका राइजन 5 प्रोसेसर है 5600G। और ये आपका हीटसिंक 3200 FSB मेगाहर्ट्ज रैम, जो कि इसके अंदर पूरा फुली मेटल है। आपका ये मदरबोर्ड GB450M, ये आपका 500 वाट SMPS, बहुत हैवी एंटी स्पॉट का। और ये कैबिनेट है ग्लास कंपनी। ट्रिपल फैन है, RGB फैन के साथ है। और हमारे सौरभ कुमार राणा इसे बिल्ड करेंगे। लो सौरभ, लो पूरा ये मदरबोर्ड निकला। ये आपका रैम का स्लॉट 1 2 3 4। इसमें आप ये आपका प्रोसेसर का चिप है। इधर आप ये देखिए, ये आपका USB PS2 HDMI 3.1 USB लाइन, स्पीकर जैक। और ये राइजन 5 अच्छा से लगाना चाहिए, कृष्णा लगाएगा। और ये यहाँ पे दोनों इंजीनियर लगे हुए हैं बहुत मेहनत से। और ये प्रोसेसर मदरबोर्ड में बहुत अच्छी है, राइजन वाला है। यहाँ पे तीसरे इंजीनियर आए हुए। और ये हमारे छोटे जनाब आए हैं। हाँ हेलो, कट होगा। और ये प्रोसेसर का फैन। इसको खोलो पहले, इसको ये आपका SSD लगा कुर्सेल का NVMe। ये आपका रैम, ये रैम तम XPG का। किसी भी स्लॉट में लगा दो। 1 लगता है। प्रिंटर आ गया ना, प्रिंटर आया, बिल हटो बिल बना लो भैया का। सौरभ कुमार राणा का नाखून ही बरियार हो गया है। और ये निकला SMPS भी हैप्पी है। एंटी स्पॉट। और ये हम लोगों को आसूस के तरफ से ये बोर्ड मिला है। इस पे देखिए हम लोगों ने आसूस का वीवो बुक
राइजन 5 5600H लैपटॉप लगाकर मैंने रखा है। ये बोर्ड ये हमारे कस्टमर हैं। चलते हैं, भैया के पास भी चलेंगे थोड़ी देर के बाद, बिल्ड हो जाए उसके बाद। और ये गया कैबिनेट के अंदर। इधर एक कस्टमर है जो कि उन्होंने प्रिंटर लिया है, HP का 520 मॉडल है, कॉपी प्रिंट स्कैन, ये ऑल इन वन प्रिंटर है। प्रिंटर अनबॉक्सिंग हो रहा है। ऊपर रखो, ऊपर रखो। इसमें आपका ऊपर रखो ना, तो ऐसे पारो। देखिए खोलो, खोलो। ये देखिए इधर सारा वो कॉपी प्रिंट स्कैन पावर बटन, ये आपका स्कैन फुल्ली स्कैनिंग है। इधर आपका ये आपका इंक लगेगा। ये सर इंक आपका इसमें डलाएगा, सबका अथी है। रुकिए ना, रुकिए ना, खुलेगा वो, रुकिए 2 मिनट टाइम दीजिए। हमारे सर मैम लैपटॉप परचेज किया है इन्होंने, चलेंगे सभी के पास बारी बारी।
मेन कनेक्शन ये आपको समझना पड़ेगा। ये देखिए एकदम प्यारा लुक। पैटर्न यही चलेगा क्या और चेंज होगा? और चलते हैं हम लोग अपने कस्टमर की ओर। दो कस्टमर है यहाँ, एक डेस्कटॉप उन्होंने लिया है, वहाँ भी चलेंगे। अभी फिलहाल लैपटॉप वाले कस्टमर के पास चलते हैं हम लोग। हाय सर, आप कहाँ से आए हैं? मैं जहानाबाद से आया हूँ। जहानाबाद से। हमारे दुकान का जो भी समझाने का तरीका या जो भी व्यक्ति ने आपको समझाया सेल्समैन, तो कैसा आपको महसूस हुआ या कैसा आपको लगा? बेस्ट है। फीडबैक आपको कैसा लगा हमारे दुकान का? बेस्ट है। समझा कर आपको दिया गया ना? कोई दिक्कत कोई परेशानी हमारे सेल्समैन की तरफ से? कोई परेशानी नहीं। मतलब जो चीज बताया गया वो चीज लैपटॉप आपको परफॉर्मेंस को वगैरह में कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अगर रेटिंग में 5 रेटिंग है, 5 रेटिंग में से आप कितना रेटिंग हमारे दुकान को देना चाहते हैं? 5 में 5। थैंक यू। और चलते हैं हम लोग अपने दूसरे कस्टमर के पास। हाय सर, आप लोग कहाँ से आए हैं? पटना सिटी। आप लोगों ने क्या परचेज किया? एक पीसी बिल्ड करवाए हैं Ryzen 5 5600G का। प्राइस हमारे दुकान का सर कैसा लगा आपको? ओके। और कोई व्यवहार में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग या कुछ ऐसा? ठीक है। रेटिंग के मामले में अगर हमारे दुकान को दिया जाए तो 5 में से आप कितना देना चाहेंगे? 4.5। 5 पॉइंट। वो RGB चेंज हो जाता ना तो 5 में 5 मिल जाता। एक्चुअली ये RGB आपका ये चेंज नहीं हो रहा इसलिए ना। चलो कोई नहीं। और एक्चुअली इनका रीजन ये था कि जो भी जिन्होंने भी डील किया, हमने डील किया तो सर के साथ मैंने ये कहा था कि ये RGB है, लेकिन फैन एक्चुअली RGB ही है, लेकिन ये जो है सर का ये कहना है कि मतलब कलर को चेंज होते रहे। एक्चुअली यही ना, कंट्रोल ना। हाँ, तो एक्चुअली कैबिनेट हम लोग चेंज कर सकते हैं, लेकिन फिर सेकंड कैबिनेट में जाएंगे तो कुछ रुपए बढ़ जा रहे हैं, इसलिए बजट के अकॉर्डिंग के अनुसार मैंने सर को कैबिनेट भी दिया और पीसी बिल्ड किया। और जो भी हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, हाँ घंटा बजाना ना भूलें। टन।